तो सबसे ज्यादा जो है ना अभी यूट्यूबर को सबसे ज्यादा साउंड इफेक्ट की प्रॉब्लम आती है, जिससे हमारा वीडियो जो है ना कोई देखने को पसंद ही नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि हमारा जब आवाज ही क्लियर नहीं आएगा, जब आवाज ही सही से नहीं जाएगा तो यार क्या देखेगा बंदा, उसको क्या समझ में मिलेगा। तो इस वीडियो में जो है ना आपको बहुत ही अच्छा ट्रिक्स मिलने वाला है लास्ट एंड में, कि आपको भी बिल्कुल शॉक कर देगा। तो शुरू से एंड तक बने रहो, ठीक है। तो चलते हैं सबसे पहले अपने काइन मास्टर में। काइन मास्टर में जैसे ही आप आओगे, जो सभी वीडियो में आप इफेक्ट लगाना चाहोगे डिफेक्टली आप उसको चॉइस कर लो यहाँ पे एरिया देख के, ठीक है। एरिया देख के चॉइस कर लेना फटाक से, उस वीडियो को उठा देना, ठीक है। उस वीडियो को उठाने के बाद जो है ना आपके यहाँ साइड में आइकन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना वॉइस रिकॉर्ड करना और इजीली आपका वॉइस इतना अच्छा और इतना प्योर आएगा ना, जो आपने कभी सोचा नहीं होता। वीडियो को लाइक करो और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। अगर आपकी वीडियो में फिर भी कोई प्रॉब्लम आता है तो हमें कमेंट्स करो यार।